ही नहीं रहा किसी को भागने के लिए। बस सूर्य देवता अपनी ड्यूटी पर दोबारा आ जाते, वर्षा निगम की ड्यूटी छुट्टी हो जाती। हे भगवान, क्या होगा? वर्षा मैडम क्या करके माने? आप लोग हमें खुद बताइए क्या करना चाहिए कि वर्षा मैडम के साथ? वर्षा मैडम को ड्यूटी पर देना चाहिए, सस्पेंड कर देना चाहिए? आप बताओ जी, प्लीज सब लोग कमेंट करके बताइए।